फितरत शनास कहते हैं कि पसु गांव दुनिया के खूबसूरत तरीन जगहों में से एक है शायद ठीक ही कहते हैं कि ये गांव दो बड़े अजगहों के मुंह के सामने जिंदा सलामत है एक अजदहा फू है जिसकी लंबाई 27 किलोमीटर है जबकि दूसरा अजदहा कहीं ज्यादा खतरनाक और लंबाई में बावन किलोमीटर है के 24 वक्फों में हर घड़ी की अपनी जलवागरी है सुबह हो या दोपहर सह पहर हो या शाम फितरत के संदेशे लाना हर कोई अपनी अवलीन जिम्मेदारी समझता है हां अलबत् फसू की रात इन सब से मुख्तलिफ है फसू की रात शायरों के तखयुल की औज की झलकियां हैं पशु की हवा या पशु विंड्स आप तक अपने पहुंचने का ऐलान कहीं पहले कर देती है मुझे फसु में आए दो बार स्पीड गए مصروفيات में कभी गैर मुल्की दोस्तों के साथ ट्रैक पर निकल जाना तो कभी किताबें पढ़ना मुल्क भर से आए दोस्तों के साथ रात भर गपशप का दौर, तो कभी बच्चों की मुस्कुराहटों को अपनी आंखों में मुस्तकिल बसेरे के लिए वसी जगह देना शामिल है रहते कभी मां बाद तबियाती फिक्रें पालता तो कभी आ, बस यूं ही छलांगे लगा इश्क से किसने मगर पाया है कुछ अपने सिवा सिवाजहांसू के नौजवान दोस्त खूबसूरत खाबों की पोटलियां हमरा लिए आते जाते रहते हैं इन्हीं दिनों कराची से एक देरीना दोस्त जीशान जुनेद ने एक दिन फोन पर खबर सुनाई कि एक दफा फिर उनका ब्रेकअप हो गया है था भाई पसु आ जाओ कहने लगे जिंदगी बर्बाद हो गई है पहाड़ों में आने से क्या होगा कहा पहाड़ों को छोड़ो मुझे मिलने आ जाओ मैंने सोचा कि सफर जनी खल्फार जज्बाती उतार चढ़ाव और दिल पर लगे जख्मों पर मरहम रखता है मेरे पास रहेगा तो ठीक हो जाएगा फिर एक दिन वो आ गया सुन था ये वो वाला ऋशान जुनेद नहीं था कभी सहन देखता कभी पहाड़ तो कभी ऐसे ही खला में बस गुम सुन मैं सफर शर्त की इन दिनों रिकॉर्डिंग शुरू करने वाला था जीशान से दरख्वास्त की कि अगर वो इजाजत दे तो उसकी कहानी को सफर शर्त में शामिल कर लो उसने इजाजत दे दी सफर शर्त का ये प्रोग्राम सफरी दस्तावेज के साथ साथ मोहब्बत का मैनुअल भी लिए हुए हैं देखना यह है कि सफर शर्त की इस रिकॉर्डिंग के अख्ताम तक जिशान जुनेद मोहब्बत की नई अकली तफहीम से आशना होता है या नहीं जब मैं ग्लेशियर ब्रीज रेस्टोरेंट गया हुआ था तो जिशान जुनेद ने अपनी कहानी काफी तरमीम के साथ मेरे घर वालों को सुनाई आप भी सुनिए दाल में जरूर कुछ काल है, पसु पहले भी यहीं पे था, बकार भी यहीं पे थे और अब भी मतलब ये एक अचानक से चेंज अब वही बात है कि कहानी सुन के हम फैसला कर सकते हैं कि ये अचानक कराची से पशु तक का सफर कैसे हुआ देखें शक्ल से कितना मासूम लगता है ये जो माएँ होती हैं ना ये इनको जितना अपने बेटे सारे शक्ल से बड़े भोले भाले और मासूम नजर आते हैं जबकि वो इतने मासूम नहीं होते कि जब एक बात उसने भी बताई ही नहीं है कहानी आपने सुनी ही नहीं है अब पहले ये कह रही हैं कि जो वो कहते हैं वो ठीक कहता तो होगा जब हम कहानी सुनेंगे उसके बाद हम ये कह सकेंगे कि यार ठीक है क्या गलत है ये आप वही ठीक है चलो फिर देख लेते हैं ठीक है तो बात सुनेंगे तो करेंगे ना कहानी <laughs> शुरू होती है दो हज़ार सोलह से दो हज़ार सोलह का दिसंबर एक तकरीब थी मैं इस्लामाबाद आया हुआ था और मैं कराची पहुंचा तो मुझे कहा गया कि यार तकरीब में आ जाओ मैं तकरीब में गया तो वहाँ एक लड़की थी वो थी गजल मैंने उसको देखा और पहली दफा देख के मुझे लगा कि यही तो वो लड़की है जिसको मैं आज तक ढूंढता आया हूँ शादी करने के लिए मुझे वो इतनी अच्छी लगी कि मैंने घर में बता दी अम्मी को बहनों को सब बहुत खुश हो क्या थी वो मैं एक शेर में बताऊँगा बिल्कुल मेरी जैसी ना जैसे मैं चिड़चिड़ा हूँ बदजबान हूँ वो बदजबान तो नहीं है लेकिन चिड़चिड़ी और मगरूर तो है तो मैंने लिख दिया कि गुरूर से गुरूर टकरा रहा है तेरा मेरा नाम साथ आ रहा है अब ये शेर क्या था बाकायदा एक सनत था एक ऐलान जंग था सबको पता लग गया कि ीशान गज़ल के लिए शायरी कर रहा है ग़ज़ल को भी अंदाज़ा था और जहाँ तक मैं जानता हूँ मनी मन वो भी मुझे चाहती थी अब जिस दिन मुझे उसको प्रपोज़ करना था उस दिन मुझे किसी ने बताया कि झीशान जी तुम्हारा दोस्त उसे पांच साल से मनी मन चाहता अब अब क्या करते हैं दो ही रास्ते थे या तो मैं अपना एहसान फरामोश हो जाऊं और दोस्ती को छोड़ दूं और गजल के पास चला जाऊं या गजल को छोड़, तो मैंने गजल को छोड़ दूं तो गेढ़ साल गुजर गया इस एक डेढ़ साल में मुझे पता चला कि वो जिन साहब के लिए मैंने कुर्बानी दी थी वो कुछ मसाइल के बिना पे या अपने घर वालों के बिना पे या किसी और मकसद के बिना पे, वो शादी नहीं कर सके गजल से तो मुझे ये पता चला तो मुझे लगा कि मैं दुनिया का इस टुप्ट तरीन आदमी हूँ मैंने जिसके लिए कुर्बानी दी थी वो भी तो उसको नहीं अपना सका तो उस वक्त मैं ही शादी कर लेता लेकिन अब मैं गज़ल के पास किस मुँह से जाता अब कुदरत के काम देखें हम फिर मिले अब जब हम फिर मिले तो हमारी कुछ बातें हुई गज़ल ने ऐसे प्रटेंड किया कि जैसे उसको तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता कि तुम इतने अरसे से कहाँ थे क्या थे उसने इस तरह से मुझे प्रटेंड किया लेकिन मैंने ही बात छिड़ी और मैंने उसको 2016 से लेके 19 तक की सारी दास्तान बता दी कि कैसे वो मुझे पहले दिन मिली थी कैसे मैंने उसको चाहा था कैसे मैंने उसके लिए कुर्बानी दी थी और आज जो हम फिर मिले हैं तो मैं आज भी उसको चाहता हूँ और मैंने कह दिया कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूं करता रहूंगा हर कीमत पर करता रहूंगा कहानी में एक और मसला है जिस वक्त मैं गजल से पीछे हटा था ना उस वक्त एक लड़की और थी तो मैंने उसके लिए भी कुछ गजलें नजमें की थी लेकिन वो सिर्फ मैं शायर हूँ गजल नजम कह सकता हूँ तो मैंने कह दिया था अब डेढ़ दो साल बाद मैं और ग़ज़ल दोबारा मिले नहीं तो गज़ल ने सिर्फ मुझे गुस्से से देखा था और उसने कहा था जिशान जुनेद कितना झूठ बोलते तुम्हें मैं अच्छी लगी तो चार गज़लें मेरे लिए कह दी फिर तुम्हें लगता है कि तुम कुरबानी देके चले गए फिर तुम्हें एक लड़की और बीच में अच्छी लग गई तो आठ नजमें तुमने उसके लिए कह दी आज मैं तुम्हें यस कह दूँ तो तुम्हें कल कोई और अच्छी लग जाएगी पच्चीस नज़में तुम उसके लिए भी कह दो अरे भाई बात ये नहीं है ग़ज़ल को अब कौन समझा कि गज़ल नज़म कहना तो शायर का काम है दरअसल मैं सारी बातें निभाना किसके साथ साथ मैं ज़िंदगी गुजारना किसके साथ चाहता हूँ गजल के साथ तीन साल पहले भी उसे चाहता था आज भी उसे चाहता हूँ हाँ ये मेरी स्टूपिडिटी थी कि मैंने कुर्बानी दी ये क्या फिल्मों में होता होगा मुझे उस वक्त गज़ल को कहना चाहिए था गज़ल देखो वो भी तुम्हें पसंद करता है मैं भी तुम्हें पसंद करता हूँ अब तुम बताओ तुम किसको पसंद करती हो तो वो जिस जिसको पसंद करती हो उससे शादी कर लेती लेकिन नहीं मुझे तो कुर्बानियाँ देनी थी मुझे तीन साल गुजारने थे मैंने ये सब किया अब मामला यहाँ आके अटक गया है कि उसको मेरी किसी एक बात पर भी यकीन नहीं वो कहती है कि तुम मुझे पहले भी झूठा बना चुके हो आज भी मैं तुम्हें यश कह दूँ तो तुम मेरा तमाशा ही बना दूँ

तो वहाँ पर थोड़ा सा कंट्रोल रखना चाहिए था निशान मेरी बात सुने आपकी कहानी जो है ना वो मैं समझ रहा हूँ कि आप कभी कभी कहीं कहीं आप ज़्यादा कुछ शायरी में ओवर हो रहे जाते हैं थोड़ा अपने आप को कंट्रोल करें अपने जज्बात को अपने काबू में रखें और शरीफाना तरीके से आप आगे बढ़ेंगे तो आप इन कामयाब होंगे इस तरह की जो है ना कि छुप छुप के मिलना या शायरी करना या तकरीबा में मिलना या मैसेज भेजना या आजकल जो मोबाइल सिस्टम है थोड़ा इस पर कंट्रोल करेंगे तो इनशाला आप कामयाब रहेंगे अपने आप को जरा कंट्रोल में रखें। फिर सुबह हुई ये जुनेद की पशु में पहली सुबह थी। आपने बोर्ड लगाया बोर क्यों, क्यों नहीं हुआ आदाब साहब आदाब साहब सर आपने ये बोर्ड लगाया क्यों नहीं हुआ लगाया ये बोर्ड सर मैं आपको फिर बाद में बताऊंगा ये किस लिए इस फिलहाल रखा है वो तो क्या मोहब्बत हुई किसी से एक सेकंड हम रोकेंगे गांव से मोहब्बत हुई पहाड़ से मोहब्बत हुई दरिया का जाना गहना मुझे लगा नहीं नहीं भाई याफा की ख्याल खुदा के वास्ते लड़की से बात हो रही है लड़की से मोहब्बत हुई लड़की से तो इस गांव से हुई मगर वो नहीं माना तो फिर मैं दूसरे गांव चला गया उधर भी नहीं माना तो तीसरे गांव से मैं सक्सेस होती ये गांव में शादी हो गई सुबाई मामला नहीं हुआ कहीं सुबाई आपको सरहदें जो हैं वो अबूर नहीं करनी पड़ी वरना जिस स्पीड से अहमद निकले थे एक दो मिनट के लिए टोपी मुझे दे दीजिए मेरा बड़ा दिल इसको पहनने का सर आप मेरी जान ले सकते मेरा दिल ले सकते निशान साहब